अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करता हूँ सब ठीक हैं। तो जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर ले। तो आज की हमारी टिप है कि किसी को छींक आ जाती है तो उसको रोकना चाहता है उस टाइम पे, वो नहीं चाहता कि उसको छींक आए। तो अगर छींक आएगा तो ये 2 उंगलियां आपने होंठों पर रख लेनी, यूँ नाक के नीचे यूँ दबा के रखना है। तो जब तक छींक वापस नहीं चले जाएगी इसको हटाना नहीं है। यूँ इसको रोक के रखेंगे, दबा के रखेंगे तो छींक रुक जाएगी। तो इंशाल्लाह मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।